But to sum it up, it is basically a tech entrepreneurship kind of thing जो मैं हाथ में कर रहा हूँ. I read your CV and I looked at the figures and उसमें इतने सारे zero थे कि मैं count नहीं कर पा रहा था. So I don't see a point in interviewing you. Rather it should be the other way around. मैं चलता हूँ यहाँ से. मेरे को ऐसा लगता है कि CAT से selection होना comparatively easier है into IIM Indore than IIT Madras. मैंने तीन अलग अलग नंबर से counselling form भरा, किसी का response back नहीं आया. तो फाइनली व्हाट आई डिड वाज, मैंने आपके करियर पेज होता है उसमें जाके मेरे को आपका ऑफिस का एड्रेस मिला, वहाँ पे पापा के साथ मैं पहुँचा. SIPM में हमारा काउंसलिंग कॉल का रिस्पांस लेना कोई रोडीज के टास्क से कम बात नहीं है. स्मार्ट डिमांड बहुत है तो ले रहे जल्दी से जल्दी. मैं अगर SIPM में नहीं होता, अगर मैंने SIPM नहीं लिया होता, आई वुडंट हैव बीन हियर. Hey folks, Saksham this side from SIPM. In this episode of Aced, we are going to talk to Abhishek, who has aced his IIM Indore's IPM program examination and has gotten an All India rank of 58. In this episode, we are going to talk about his preparation journey. So let's just hear it directly from Abhishek. So Abhishek, hello. Can you please introduce yourself to the audience? Definitely, bhaiya. So my name is Abhishek Garg. I belong from Noida. I scored 92.2% in my class 12 and 95% in my class 10. I had commerce with applied maths as my stream. I scored 227 in IP Mat Indore examination with a score of 40 in QA SA, 45 in QA MCQ, or verbal mein 142 tha. So this is about my IP Mat Indore score. I got an AIR of 58. That's about me. Fair enough. And saath hi mein, you know, I took your mock interviews and that was the time when I got to know that this is not the only thing that you are pursuing right now. You also have a freelance business of your own. So can you please elaborate a little about that as well? Okay. So basically, I've been interested into tech from fourth class. मतलब पूरा टेक्नोलॉजी में बहुत इंटरेस्ट आता था. आई स्टार्टेड विद एथिकल हैकिंग एंड देन इवेंचुअली नाइन्थ क्लास जब कोविड वगैरह का टाइम था, आई स्टार्टेड ऑफ विद फ्रीलांसिंग. आई हैड क्लाइंट्स फ्रॉम US, UK, ऑस्ट्रेलिया. आई यूज्ड टू डिज़ाइन वेबसाइट्स फॉर देम एंड इवेंचुअली दैट टर्न्ड इनटू एन एजेंसी. आई हायर्ड पीपल, आई वॉज जस्ट मैनेजिंग पीपल एंड आई हैड पीपल अंडर मी वर बिल्डिंग वेबसाइट्स एंड ऑल. देन इट ट्रांजिशन इनटू अनदर वेंचर ऑफ माई ओन. तो बहुत सारी चीज़ें करी हैं, बट टू सम इट अप, it is basically a tech entrepreneurship kind of thing जो मैं हाथ में कर रहा हूँ. Fair enough. Like I read your CV and I looked at the figures and उसमें इतने सारे zero थे कि मैं count नहीं कर पा रहा था. So I don't see a point in interviewing you. Rather it should be the other way around. मैं चलता हूँ यहाँ से. But you know, तो आपका ये सब बढ़िया चल रहा है, you know, you are doing well financially there. So I don't think financially there is much to gain for you in the case of IP Mat, right? So what drives you to, you know, pursue a program like IPM, right? जाते तो आप अभी full time you could have gone into your own business. You are, you know, that business for you is financially viable. So why do you think college education is important for you? And in that case, why specifically IPM? तो इसके दो aspects हैं. एक तो first of all, as you said, कि my mind is set on it, but that's not actually true. Because I am at a young, मेरी बहुत छोटी age है, अभी मैं कुछ कह नहीं सकता. तो I do not know even if I want to go into tech. Even though I have established a business revolving around that, it is not correct to say कि मेरे को इसमें ही जाना है. And मेरी age वैसे कि I can explore multiple things. So for example, I explored options trading in as well in 11th, 12th. तो काफ़ी चीज़ें explore करी भी हैं मैंने. So that being said, I do not want to restrict myself to this business only. And also, अगर मेरे को ये business करना भी है, getting a degree from a college like IIM Indore, meeting people there, networking from people there, getting access to that alumni network will actually help me a lot. And specifically in case of IPM program, जो उनके subjects हैं जैसे philosophy, sociology, अब people might say कि यार ये applicable कैसे है, मतलब how does it help in my business? But I think more than the technical skills, thinking about stuff like this, like understanding how things work, understanding how money works, simply how currency works, is helping me much more running my business. You understand the nuances, you understand the deep concepts of things. So mere ko wo basic understanding chahiye of how things are working, how society is functioning, jo ki I think IPM program mein jo unka curriculum hai wo bahut acche se mere ko provide kar dengi. Now I use that to create my business ya fir I switch to completely something new. That is up to me. That is for me to decide later on. But abhi ke liye, I think this is the best option for me. Ki main ek achhi college education lu, saath mein apne entrepreneurship ventures karu, but just to explore different things and to grow beyond. Like abhi X kar raha hu main, to probably after this education, after this college network, I would be able to do 100X. So ye primary reason hai. Yeah, I think that's a very rational thought. Even, you know, I was also doing
quite a lot of things during my time as well, right? Not at the scale that you are. But still, I had the same irrational. Theek hai, this is one thing that I'm doing. But of course, you have the age, you have the liberty to, explore multiple interests. So I totally connect and relate to that. But, since you then set your eyes to IPMAT, when was it when you started preparing for IPMAT? And how was your entire preparation journey for IPMAT like? Okay. So, my IPMAT preparation, pehle main 11th class mein tab tha, toh it was like ki commerce le li, because science seemed too tough. Humanities mein man nahi tha, jaise jo common wo hota hai ki humanities mein aise hi log jaate hain, which is not true exactly, but science was too tough, JEE mein too tough. Us samay mera ye notion tha ki I'll do business full time, mere ko yahi karna hai. So that changed actually later when I realized a lot of things. तो पहले वही नोशन था कि मेरे को यही बिजनेस फुल टाइम करना है, टेक में आई एम ऑलरेडी डूइंग गुड. तो उस नोशन के साथ आई टुक कॉमर्स कि आईपीमैट इजी एग्जामिनेशन है, मतलब क्योंकि उस समय ऐसी हवा बनी हुई थी कि आईपीमैट तो आराम से निकल जाता है. सो आई विल एंटर आईएम इंदौर, आईएम का डिग्री भी मिल जाएगी, आई विल गेट द नेटवर्क एंड आई विल बी एबल टू पुट माई एफर्ट्स इनटू द बिजनेस एज वेल. तो 11th में तो एक ऐसी ऑफलाइन कोचिंग आई ज्वाइन. एक साल बाद जब चीज़ें समझ आई एंड ये सीरियसनेस बड़ी आईपीमैट से रिलेटेड, और पता चला कि इट इज़ अ डिफिकल्ट एग्जाम, वेरी डिफिकल्ट एग्जाम. मेरे को ऐसा लगता है कि कैट से सिलेक्शन होना कंपेरेटिवली ईजियर है इन टू आईएम इंदौर दैन आईपीमैट. इट हैज़ कंपेटिटिवनेस बढ़ चुकी है. तो वेन दैट सीरियसनेस केम इन एंड जब देखा कि ऑफलाइन कोचिंग में कुछ हो नहीं रहा, सो आई स्टार्टेड एक्सप्लोरिंग मल्टीपल थिंग्स कि क्या कैसे कर सकता है मेरे को, बिकॉज करना था. आई केम अक्रॉस एस आई पी एम, उस समय यूट्यूब का पूरा कंटेंट देखा मैंने, सारे टॉपर टॉक्स देखे, मतलब सारा कॉन्टेंट देखा एंड आई वेंट टू द वेबसाइट. मैंने काउंसलिंग फॉर्म भरी, मैंने 3 अलग अलग नंबर से काउंसलिंग फॉर्म भरा, किसी का रिस्पॉन्स बैक नहीं आया. तो फाइनली वॉट आई डिड वॉज, मैंने आपके करियर्स पेज होता है उसमें जाके मेरे को आपका ऑफिस का एड्रेस मिला, वहाँ पे पापा के साथ मैं पहुँचा. उसमें भी एग्जैक्ट ऑफिस का एड्रेस नहीं था, बस वो बिल्डिंग का नाम था. तो वहाँ पे जाके पूछा कि एस आई पी एम का ऑफिस कहाँ ही है, तो उस समय मैं गया, फिर मैंने आपका कोर्स लिया. तो एंड आफ्टर दैट टू बी ऑनेस्ट इट वॉज जस्ट एस आई पी एम दैट, मतलब मॉक्स वगैरह और जगह से लिए थे, बट जो पूरी प्रिपरेशन, मतलब मैं अगर एस आई पी एम में नहीं होता, अगर मैंने एस आई पी एम नहीं लिया होता, आई वुडेंट हैव बीन हियर. सो थैंक्स टू यू एंड स्वप्निल भैया एंड लाइक मेरा मैथ्स में इंटरेस्ट डेवलप हो गया बहुत ज़्यादा, लाइक जो जिस बेस लेवल से वो स्टार्ट करते हैं. एंड मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि मैंने कैट के भी मॉक्स दिए थे, तो उसमें मैंने क्यू ए भी करा था और वी आर सी भी करा था, एल आर डी आई नहीं करा था बट क्यू ए और वी आर सी करा था. तो मैं उसके भी क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पा रहा था क्योंकि वो बेसिक्स इतने क्लियर कर देते हैं. तो मतलब एस आई पी एम के बारे में मेरे पास कुछ कहने के लिए है ही नहीं, बिकॉज लाइक मैं यहीं पर इसलिए एस आई पी एम की वजह से हूँ ऑनेस्टली. एंड ये मेरे को कोई पैसे नहीं दे रहे हैं ये चीज़ बोलने के लिए, जेन्युइनली इट इज़ कमिंग फ्रॉम माई हार्ट. तो दैट वॉज आई थिंक द बेस्ट डिसीजन दैट आई टुक इन द पास्ट 2 ईयर्स जॉइनिंग एस आई पी एम. एंड उसके बाद मतलब कॉन्टेंट टॉप नॉच, कोर्स टॉप नॉच, वी ए में कोई तुम्हें पढ़ा नहीं सकता ज़्यादा, इफ़ यू थिंक अबाउट इट, वी ए में तुम्हें खुद से ही पढ़ना पड़ेगा. तो उससे रिलेटेड जो गाइडेंस भी है, आई फाउंड आउट कि मैंने इवन तो खुद से एक्सप्लोर कर रखा था बट एस आई पी एम में वो प्रोवाइड कर रहे थे वो गाइडेंस. तो आई थॉट इफ कोई नया बच्चा भी ज्वाइन करता है तो दे वुड हैव एवरीथिंग, मतलब इफ आई सी इट फ्रॉम दैट एंगल. तो वी ए का भी सॉर्टेड है, मॉक्स अमेजिंग. इस बार का क्यू एम सी क्यू सेक्शन वॉज टैड बिट डिफिकल्ट, मतलब इफ यू इट वॉज 35 इस बार की कट ऑफ, इफ यू रिमूव प्लस 4 जो सबको बोनस मार्क्स मिले थे तो 31 गई है इस बार कट ऑफ. तो क्यू एम सी क्यू बहुत डिफिकल्ट था एंड दैट इज वॉट वी फेस इन एस मॉक्स एज वेल. क्यू एम सी क्यू वॉज वेरी डिफिकल्ट, मतलब मेरे 16 नंबर 12 नंबर ऐसे आते थे क्यू एम सी क्यू में स्टार्टिंग में. तो वो भी प्रिपेयर हो गए, वो भी मेंटली प्रिपेयर हो गए. सब ये कह रहे थे एस मॉक्स डिफिकल्ट है, ये है वो है, बट टू बी ऑनेस्ट इट हेल्प इस बार इज इट हेल्प अ लॉट. तो टॉप नॉच, एवरीथिंग इज टॉप नॉच, लाइक गाइडेंस, मटीरियल, जो लेक्चर्स हैं. सो या दैट इज माई प्रिपरेशन बेसिकली. एस आई पी एम को पूरा अच्छे से फॉलो करा, जो आपने शेड्यूल भेजा था उसको थोड़ा सा बैकलॉग क्रिएट हो गया था बट उसको पूरा फॉलो करा एंड आई थिंक कोई भी अगर वो करेगा तो दिल एस आई पी एम. Fair enough. Thank you so much. And yeah, he talked about his pursuit of joining ASIPM. And I understand ASIPM mein hamara counseling call ka response lena koi roadies ke task se kam baat nahi hai. demand bahut hai. To le jaldi se jaldi. But that is something that you're working on. And agar aap log ki counseling call bhi humse miss ho jati hai, so you can just fill the form again, maybe from a different number as well, which he tried and failed. But in your case, I hope that won't happen. That is something that we're constantly working on.
But yes, we did help you with things, and you know, I'm really grateful that you feel so highly about us. But of course, it is part us, but also, you know, the effort that you put in, because same content baki bachcho ke paas bhi tha. Yeah. The reason you could, you know, get into this college, this prestigious college like I am in Indore, but others couldn't. So there's something about you as well, you know, which made the difference. So in that case, aap ek fresher ho. Aapka khud ka business bhi chal raha hai. Aapko apne boards ke liye bhi padhna hai. Wahan pe bhi aapne acha kara hai. तो इन सब के बावजूद आप दिन के कितने घंटे निकाल पाते थे आईपी मैट के लिए? तो आपकी प्रिपरेशन टाइम कैसे फ्लक्चुएट होता था? उसमें आप कितना टाइम कॉन्ट्स को देते थे, कितना टाइम वर्बल को देते थे? सो कैन यू रन मी थ्रू दैट? ओके, आपका डेली शेड्यूल फॉर आईपी मैट कैसा था? सो जहाँ तक बात रही बिजनेस पर्सपेक्टिव की, तो वो मैंने 12th में ड्यूरिंग अप्रैल में आई टुक द डिसीजन लेट्स टेक अ ब्रेक, बिकॉज वहाँ पे ग्रोथ ज़्यादा दिख नहीं रही थी उस समय, एंड ऑल्सो बिकॉज आई हैड टू फोकस ऑन दिस. इट्स नॉट एन ईजी एग्जाम कि आप साथ में सब चीज़ें कर लोगे, बोर्ड्स भी कर लोगे, ये भी कर लोगे, एंड देन ऑल्सो बिकॉज आई अंडरस्टूड कि बोर्ड्स में हाई स्कोर करना इज नॉट द गेम. बोर्ड्स में हाई नंबर ला के भी मैं कुछ ज़्यादा कर नहीं पाऊंगा. माई मेन एम इज टू एंटर आई एम. तो आई मेरा उसमें भी ज़्यादा फोकस नहीं था. तो मैं तो मतलब आई थिंक आफ्टर सेप्टेम्बर, आफ्टर द मिड टर्म एग्जामिनेशन, मैंने स्कूल भी जाना बंद कर दिया था. तो इट वॉज जस्ट आई पी मैट, बट स्टिल मैं आई पी मैट को मैंने 3-4 महीने की रिग्रेस प्रिपरेशन करी है, जिसमें हर रोज़ मैं 4-5 घंटा कंसिस्टेंटली दे रहा था. एंड उसमें प्राइमेरली जो क्वांट के लेक्चर्स हैं जो एस आई पी एम में हैं, और साथ में वी ए का मैंने एक डेली शेड्यूल बना रखा था कि आई यूज़ टू रीड न्यूज़ पेपर्स, आई यूज़ टू सॉल्व आर सीज, डेली प्रैक्टिस करता था आर सीज के, एंड आई यूज़ टू क्रिएट फ्लैश कार्ड्स फॉर वोकैबुलरी वर्ड. उससे मतलब मेरी ऐसा था कि मैंने क्वांट्स पे कम फोकस कर दिया था. मेरे को ऐसा लग रहा था कि मेरा वीए का कट ऑफ भी क्लियर नहीं होगा. इट इवेंचुअली टर्नड आउट टू बी कि वीए वॉज माई स्कोर बूस्टर बेसिकली. आई न्यू लाइक एंड ऑफ द लेग ऑफ द प्रिपरेशन आई न्यू कि वीए वुड बी माई स्कोर बूस्टर. तो बट शुरू में ऐसा हाल था, मेरे को ऐसा लग रहा था कि मेरा वीए का कट ऑफ भी क्लियर नहीं होगा. तो आई हैड टू स्टार्ट फ्रॉम द स्क्रैच, मतलब न्यूज़पेपर, जो बहुत बेसिक आदतें हैं ना, जो मेरे को लगता है कि कोई नहीं, मतलब सब कोचिंग वाले रिकमेंड करते हैं एस आई पी एम में भी सबसे पहले डे पे रिकमेंड करी हो, बट किसी ने फॉलो नहीं करी. बट लास्ट में मैंने वो फॉलो करा 3-4 महीने का, मेरे को टाइम मिल गया जिसमें मेरे को समझ आ गई वो कि इंपॉर्टेंट कितनी है. तो वो फॉलो करा एंड विद इन 2 वीक्स आई कुड सी कि यार हिंदू पढ़ता था मैं, तो हिंदू से मेरे को मॉक्स में वोकैबुलरी वर्ड रिपीट होने दिखने लग गए. देन आई अंडरस्टूड द पावर ऑफ इट. तो मैंने वोकैबुलरी हर रोज डेली करी थ्रू न्यूज़पेपर, उससे मेरा आरसी भी स्ट्रांग हुआ. फिर मैंने ये सब इसकी वर्बल की ऐसी प्रिपरेशन करी, प्रैक्टिस करी मेनली, एंड न्यूज़पेपर से रीडिंग वगैरह करी, क्योंकि वोकैब इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ इट. इडियम्स एंड फ्रेजेस का रटा है मैंने, फ्लैश कार्ड बना के उनको रटे हैं. सो इट हैज़ टू बी डन दिस वे. इस बार ही वोकैबुलरी वर्ड्स ईजी आ गए, इडियम्स एंड फ्रेजेस ईजी आ गए, तो हो गया. बहुत बच्चों को हो गया जिन्होंने अच्छे से प्रिपरेशन नहीं करी थी, बट इट इज़ लाइक कि यू कैन नॉट लीव इट टू लक, यू हैव टू डू इट कम्प्लीटली. तो मैंने बहुत मुश्किल वर्ड भी जो हिंदू में मिले थे मेरे को, वो सब लिखे हुए थे. तो इस बार ईजी आ गया, दैट इज़ अ डिफरेंट स्टोरी, बट इट हैज़ टू बी डन दिस वे कि आप कॉम्प्रिहेंसिवली वो कैब एडियम्स एंड फ्रेजेस पे फोकस कर रहे हो. सो दिस इज़ अबाउट माई वर्बल प्रिपरेशन. उसमें आर सीज वगैरह की प्रैक्टिस करके उनके एक्सप्लेनेशन देखना वगैरह ये सब रहता था. ये तो ये डेली का शेड्यूल था, विच टुक मी अबाउट 1-1.5 आवर. बाकी मेरा क्वांट्स में ज़्यादा था. अब क्वांट्स में भी इट वॉज मैंने वीडियो लेक्चर्स देखे, फिर एस के पोर्टल पर प्रैक्टिस कर ली, ये रहता था, एंड नोट्स मैं स्पेसिफिकली बना लेता था, विच हेल्प मी लेटर ऑन. तो ये क्वांट्स करा, एंड इसमें इस पूरे प्रोसेस में 4-5 घंटे दिए मैंने, एंड 3-4 महीने वॉज द रिग्रेस प्रिपरेशन. बाकी टाइम ज़्यादा नहीं रहता था, 1-2 घंटा हर रोज़ पढ़ लिया, इतना ही रहता था. बोर्ड्स के लिए मैंने ज़्यादा तैयारी करी नहीं, विच लेटर प्रॉब्लम हुई मेरे को, बिकॉज आई पी मैट के इंटरव्यू में बोर्ड्स का पूछते हैं. तो ये बोर्ड्स करा, बाकी सी वी टी भी मैंने नहीं दिया था. तो इट वॉज ओनली आई पी मैट इंदौर, एंड रोहतक में भी आई डिड नॉट गिव एनी मॉक्स, चिप मैट में भी आई डिड नॉट गिव एनी मॉक्स. डू नॉट मेक दैट मिस्टेक, पीपल शुड नॉट मेक दैट मिस्टेक, क्योंकि अगर आपने इंदौर का कवर कर लिया और बोर्ड्स की डिसेंट प्रिपरेशन कर ली, आपका सी वी टी भी हो जाएगा, जिप मैट भी हो जाएगा, रोहतक भी हो जाएगा. बट आई डिड नॉट गिव एनी मॉक्स, एंड इसलिए मेरा रोहतक में, इवन दो इंदौर में इतना अच्छा स्कोर आया, बट रोहतक में वेट लिस्ट हो गया. तो दिस वॉज अबाउट हाउ आई डिवाइडेड माई टाइम, मतलब बिटवीन मैथ्स, वर्बल एंड खुद की जो प्रिपरेशन करी. एफर्ट्स तो लगते हैं ऑब्वियसली, मतलब मैं चाहे कितना ही अप्रिशिएट कर लूँ एस आई पी एम को, एफर्ट्स लगते हैं, बट एफर्ट्स इन द राइट डायरेक्शन वॉज द थिंग दैट वॉज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी. बच्चे 8-10 घंटे भी पढ़ते हैं,
बट उनका राइट डायरेक्शन, उनको स्ट्रक्चर नहीं मिलता। मेरे को यहाँ पे स्पून फीडिंग करके मेरे को शेड्यूल दे दिया कि क्या क्या मेरे को हर रोज़ पढ़ना है। सो दैट वॉज वेरी वेरी हेल्पफुल फॉर मी। यस किंदा, फेयर इनफ। So, you know, we have already covered the preparation part of it in depth. You know, I could ask a couple more questions, but I think, you know, that's something which people would gain from other interviews that you're taking as well. What's different about you is what you're doing besides your academics, right? I've talked to you about it, so I understand it well. But, you know, from a perspective, ki kafi bachche interview dekh rahe honge, jo ya to bhi 11th, 12th mein honge. ये उन्होंने ड्रॉप ईयर ले रखा होगा, एंड हो सकता है कुछ ऐसे भी बच्चे हो जिन्होंने आईपी मैट दिया है बट नहीं निकला। देर ऑलरेडी इन अ कॉलेज बट देर सीइंग यू नो हाउ थिंग्स आर लाइक विद अदर स्टूडेंट्स। सो व्हाट इज वन रिकमेंडेशन दैट यू कैन गिव टू देम टू बिल्ड देयर करियर एज वेल इन फ्रीलांसिंग इन समथिंग यू नो ऑफ देयर ओन? हाउ कैन दे पॉसिबली स्टार्ट आउट? बिकॉज यू नो जब हमने स्टार्ट करा, आपने और हमने, कोई डिफाइंड पाथ हमारा तो ऐसा नहीं था। वो इट वॉज समथिंग दैट यू एंजॉयड डूइंग समथिंग एंड इट समहाउ बिकेम समथिंग दैट यू कैन मोनेटाइज। करेक्ट, सेम थिंग यू नो गोज फॉर मी एज वेल। बट फॉर समबडी हु यू नो वो हमने बचपने में किया जब हम छोटे थे कि मज़ा आ रहा है, बढ़िया है, बट अभी के टाइम वो लोग शायद उस हिसाब से नहीं कर सकते। हमें जो काम करने में शायद 6-7 साल लगे हैं, वो काम अब लोग एक्सपेक्ट करेंगे बिकॉज देयर यू नो एंटरिंग द एडल्टहुड, कि वो 6-7 महीने में हो जाए। सो हाउ दे कैन एक्सपेडाइट दैट प्रोसेस एंड गेट इन टू समथिंग एंड figure out their passion and monetize it. So आपने मतलब ये question बहुत सारी चीज़ें बहुत सारे questions हो गए ये question में, but I'll try to give my answer जो मेरे को अपने experience से लगता है। तो first of all अगर कोई 11th 12th में है, I genuinely feel कि ये मेरा personal opinion है, I have been told otherwise, I have been told both extreme ends कि कोई कह रहा है कि सब छोड़ मतलब business already है इतना तो इस पर focus करो, I have also been told कि यार ये सब क्या कर रहे हो तुम, focus on your academics completely, अभी तो वो चीज़ें हैं। तो आई थिंक फॉर मी इट वर्कड आउट इन बिटवीन बिकॉज आई एंजॉयड डूइंग दिस एज वेल एंड एंटरप्रेन्योरशिप एंड एट द एंड ऑफ द डे इफ यू थिंक अबाउट इट करियर वाइज मेरे लिए वो बहुत ज़्यादा सेंस बनाता है। बट एट द सेम टाइम आई डू नॉट वॉन्ट टू गिव अप ऑन एजुकेशन एज वेल जो मेरे को IIM प्रोवाइड करेगा, जो नेटवर्क प्रोवाइड करेगा। सो आई थिंक देयर शुड बी अ फाइन बैलेंस बिटवीन टू एंड स्पेशली इन 11th एंड 12th तुम अभी 2 साल है, मतलब 12th में तो 1 साल है, 1 साल बाद कर लोगे कुछ हॉबीज़ क्रिएट कर, हॉबीज़ जो भी 1 साल बाद परस्यू कर लोगे या फिर बिजनेस करना है 1 साल बाद कर लोगे, डज नॉट मैटर इन द लॉन्ग रन। तो आई वुड तो फील आई तो थिंक कि अभी टाइम है 11th 12th वालों के पास कि IIP मैट प्रिपेयर करें या फिर जिस भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो चीज़ करें वो। बट देन अगर इफ़ यू आर नॉट इन अ गुड कॉलेज, इफ़ यू नॉट एबल टू मेक इट टू अ वेरी गुड कॉलेज या फिर Tier 2 Tier 3 पे मेक करते हो आप, या फिर यू आर टेकिंग अ ड्रॉप एंड थिंकिंग कि यार इट इज़ एवरीथिंग, IIM में जाना है, फिर कॉलेज एक गुड कॉलेज में जाना इज़ एवरीथिंग, दैट इज़ नॉट ट्रू। क्योंकि अब आप कल्चर भी शिफ्ट होते हुए देखोगे, जैसे वेस्ट में कल्चर है कि लोग एजुकेशन मतलब 12th हाई स्कूल में भी ड्रॉप आउट कर देते हैं, कॉलेज तो काफ़ी कम लोग जाने लग गए हैं वहाँ पे बल्कि। तो वो कल्चर कहीं ना कहीं इंडिया में भी आ रहा है बिकॉज इट मेक सेंस। एट द एंड ऑफ द डे यू आर अर्निंग मनी बिकॉज यू आर प्रोवाइडिंग सम वैल्यू, यू आर क्रिएटिंग सम वैल्यू इन द होल इकोसिस्टम। वो वैल्यू कैसे हो सकती है, आपने किसी के यहाँ जॉब करी, कोई एंटरप्रेन्योर है जो कोई बिजनेसमैन है, आपने उसकी कंपनी में जॉब कर रहे हो, सो यू आर गिविंग योर टाइम एंड डूइंग हिज वर्क विच इन टर्न इज क्रिएटिंग वैल्यू फॉर हिम। इफ़ यू आर डूइंग योर ओन बिजनेस आपको कुछ ना कुछ ऐसा करना पड़ेगा विच इज़ क्रिएटिंग वैल्यू फॉर अदर पीपल। तो नाउ इफ यू आर पेड ऑन बेसिस ऑफ द क्रिएटिंग सम वैल्यू, तो वो वैल्यू सीखना कि कैसे क्रिएट करनी है वो ज़रूरी नहीं है आप एक कॉलेज से ही सीखो। अब इतना फ्री कंटेंट अवेलेबल है यूडेमी पे, यूट्यूब पे, तो यू कैन एक्चुअली सी कि कोई टेक्निकल स्किल सेट बिल्ड कर सकते हो, यू कैन बिल्ड टेक्निकल स्किल सेट एंड आफ्टर यू बिल्ड टेक्निकल स्किल सेट एक्सप्लोर ऑन यूट्यूब ओनली। मैंने जो करा है, आप जैसे कहा हमारा बहुत अनस्ट्रक्चर्ड था, बट मेरे आई कैन टॉक अबाउट माई सेल्फ कि आई यूज़ टू स्पेंड आवर्स ऑन यूट्यूब, क्या लोग कर रहे हैं, कैसे चीज़ें होती हैं, जस्ट फिगरिंग आउट डिफरेंट साइड्स ऑफ थिंग्स। जॉब लेनी है मेरे को, सब लोग लिंक्डइन पे अप्लाई कर रहे होते हैं, आई थॉट कि यार मैं ना डायरेक्टली व्हाट्सएप नंबर निकालता हूँ, मैं सीधा व्हाट्सएप पे मैसेज करता हूँ। नाउ दिस टाइप ऑफ थिंकिंग यू हैव टू डेवलप कि हमें एक रैट रेस में नहीं भागना, जो सब कर रहे हैं एक सोसाइटी में स्ट्रक्चर बना हुआ है उसमें नहीं भागना, वी हैव टू थिंक इन अ डिफरेंट मच डिफरेंट वे। तो अगर आप ये चीज़ करोगे, आप वो स्किल सेट बिल्ड करोगे, टेक्निकल स्किल सेट, आई थिंक आफ्टर अ पॉइंट ऑफ टाइम यू विल फाइंड वेज टू मोनेटाइज योर स्किल सेट। बट टेक्निकल स्किल सेट तो डेवलप करना ही पड़ेगा, वो फर्स्ट स्टेप है।
लाइक फॉर एग्जाम्पल वेब डेवलपमेंट हो सकता है, कोडिंग हो सकता है, ग्राफिक डिजाइनिंग हो सकता है, बेसिक स्किल सेट लाइक दिस एंड यू स्टार्ट फ्री लांसिंग, वो भी अपॉर्चुनिटीज दिखने लग जाएंगी वंस यू स्टार्ट गेटिंग द टेक्निकल स्किल्स एंड इवेंचुअली इट कैन बी बिल्ट अपॉन. वो यूट्यूब पे सर्च करके आउटसाइड द बॉक्स थिंक करके कुछ अपना दिमाग लगा के यू पुट सम टाइम इन एंड इट वुड इवेंचुअली हैपन. Fair enough. I am pretty sure a lot of people might get inspired. I am saying might because हमने भी वो गलती करी है, लोग भी करते हैं, but they watch a lot of content. But yeah. The number of people who will eventually take action is going to be a lot lesser, right? Definitely. But I hope अगर एक इंसान भी करता है, so that's a win, right? But if in case you know for people, since this is a channel focused on IPM, if you were to give just one tip to people who are now right now preparing for IPM, what would that be? मतलब मेरा तो टिप यही रहता है genuinely. मतलब मैं पिछले साल भी इवन तो मेरा IIM नहीं हुआ था अभी तक, मतलब जब 12th में था आई तो टोल्ड एवरीबॉडी बस एस IPM ज्वाइन कर लो. ये दिस इज नॉट genuine, दिस इज जस्ट genuine थिंग. दिस इज नॉट genuine, मतलब दिस इज genuine थिंग कि बस एस IPM ज्वाइन कर लो और हो जाएगा तुम्हारा. पर इफ आई हैड टू गिव वन टिप ऐसे तो आई थिंक बहुत अनप्रिडिक्टेबल एग्जाम है एक तो, मतलब एग्जाम पैटर्न चेंज हो जाएगा. इंटरव्यू ये बहुत बाद में पता चला कि बहुत इंटरव्यू कितना इंपॉर्टेंट होता है. तो मेरे सेम स्कोर पे बच्चों के 250 रैंक्स भी आई हैं एंड मेरे से कम स्कोर पे भी बच्चों के 30 रैंक्स भी आई हैं. तो इट इज़ अ वेरी अनप्रिडिक्टेबल एग्जाम. तो इसमें व्हाट यू कैन डू इज स्टॉप स्ट्रेसिंग अबाउट इट फर्स्ट थिंग. मैं बहुत स्ट्रेस करने लग गया था टूवर्ड्स द एंड. सेकेंडली ट्राई टू बूस्ट योर स्कोर एज मच एज यू कैन. मतलब वाई लिमिट योर सेल्फ जस्ट क्लियरिंग द कट ऑफ, वाई लिमिट योर सेल्फ टू दैट 230 240 250 का एम करो बिकॉज दैट वे यू हैव मच. मतलब 95-98% एक बच्चा था जिसके 248 पे भी सिलेक्शन नहीं हुआ बट अगला उसका इंटरव्यू. हाँ अगला तो बट एट द एंड ऑफ द डे मतलब कंपेयर मतलब जिन अगर आप 240-250 ला रहे हो तो आपके चांसेस इंक्रीज मल्टीफोल्ड. तो ट्राई टू ऑप्टिमाइज योर स्कोर एज मच एज यू कैन. उस कोई सेफ स्कोर नहीं होता. रिस्ट्रिक्ट मत करना अपने आप को कि मेरे को इतना ही लाना है. जितना ऑप्टिमाइज पुश कर सकते हो उतना पुश करना है. तो दैट वुड बी वन टिप. स्टॉप स्ट्रेसिंग अबाउट इट एंड जितना स्कोर पुश कर सकते हो पुश कर लो. एंड फिर तुम्हारा लक पे बेस आ जाता है. हार्डवर्क जितना कर सकते थे कर लिया, फिर इट इज़ डिपेंडेंट ऑन लक. मैं खुद कहूँगा कि इवन दो हार्डवर्क करा है, सब चीज़ें करी है, स्कोर भी डिसेंट आया है, बट लक वॉज अ फैक्टर जिसकी वजह से मेरा हो पाया. So this is one thing I would like to. Fair enough. Thank you very much you know for this lovely talk that we have. I am pretty sure this is going to be helpful for a lot of your juniors who are now you know going to be studying for IPM and maybe join your college the next year, and you know then thank you for your interview. But you know it was lovely having a conversation with you. And if in case you are somebody who wants to join Ace IPM like Abhishek did, आपको इतने चक्कर काटने की जरूरत नहीं है. वी हैव 3 न्यू बैचेस लॉन्चिंग राइट नाउ. वन इज फॉर फ्रेशर्स, वन इज फॉर ड्रॉपर्स एंड वन इज फॉर 2026. यू कैन हैव अ लुक एट देम इन आवर वेबसाइट. यू कैन ऑल्सो यूज द प्रोमो कोड्स विच आर अवेलेबल डाउन इन द डिस्क्रिप्शन. दैट्स अबाउट इट फॉर दिस पर्टिकुलर वीडियो. इन द नेक्स्ट वीडियो वील हैव समबडी एल्स कमिंग ओवर हियर टॉकिंग अबाउट देयर जर्नी. बट टिल देन स्टे सेफ, टेक केयर, ऑल द वेरी बेस्ट एंड बाय बाय. थैंक यू सक्षम भैया, थैंक यू स्वप्निल भैया. जॉइन एस IPM एंड एस IPMAT. ऑल द बेस्ट. Ready to ace IPM? Get started by going on aceipm.com and over there you'll see a free counseling button. You need to click on that and enter all your details so that one of your future seniors can get in touch with you and clarify all your queries about IPM and ace IPM. Thank you.